नमस्कार, मैं एमपी टेक से साजन पटेल। हमारे पास गाड़ियाँ है था BMW, नासिक से नासिक से है वो। ऑला व्हील रिपेयर, बेंड रिपेयर करने के लिए। ऐसा ऑला व्हील बेंड। BMW गाड़ी है, ये नासिक से कस्टमर है, 2 व्हील है उनका। ये अपना ऑला व्हील रिपेयर मशीन है, इसके ऊपर उसका ऑला व्हील बेंड रिपेयर हो जाएगा।